आपकी शक्ल तो इस बाइक के काबिल भी नहीं लग रही मेरे को। क्या है क्या चढ़ रहे हो यार, चढ़ रहे हो तुम आगे से। हाँ आयल हो जाएगा, बिल्कुल चेंज कर लेंगे। अच्छा दिखा दे। इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ, इधर आ जाओ। आप पेट्रोल वेट्रोल है गाड़ी में अपना? आप छोड़ इसको, आयल लेके आ जा। कौन सा मॉडल है? कौन सा डालोगे, मोटा पतला डालोगे? नहीं पहले कौन सा डाले, मोटा डाले पतला डाले? पहले मोटा डाले पतला डाले? पहले 10 नंबर ले, 10 नंबर का पाना ले बेटे। बाइक साइड ओपन एक ये वाली। हाँ ये तो सेट हो गई है, ये तो ऐसे हो गए, ठीक है जबरदस्त। बेटा 10 नंबर का पाना ले आइयो। क्या हो गया, किसको लगा हुआ है? ये तो अरे ओह नो, असल में यार ये तो मेरा शागिर्द लगा के गया ताला, वो तो चला गया घर। अरे तुम करो ना यार, मैंने जाना है। अब सलाम, तुम करो काम सही से करो बेटे। बफरिंग के लिए। हाँ बफरिंग के लिए बाइक दी हुई। बाइक किसको दी थी? कि भाई ये शायद दुकान पे जाते हैं। इजाज़त को दी थी? हाँ वो नमाज से पहले बोलती, मैं असल में भी आया हूँ तो उनसे मैं कॉल करके पता करता हूँ। हाँ मुझे तो 2 मिनट दीजिएगा। वालेकुम सलाम, एजाज भाई ये बंदा है भाई बाइक लेने के लिए। हाँ कह रहे जो ना बफरिंग के लिए दी थी बाइक, जो ना चाहिए, नमाज से पहले दे के गया था मैं। हैं सही, हाँ मैं बात करता हूँ, ठीक है। यार असल में ना एक मसला हो गया। क्या नाम है आपका? मेरा नाम है समू। हाँ समू भाई, असल में मसला हो गया ना, वो बाइक जो है ना आपकी, वो तो भाई ले गए यार मेरे। वो चले गए, असल में कर लीजिए निकल के, अचानक से उनका प्रोग्राम बन गया, वो चले गए लेके, तो उनको तो काफ़ी मैंने तो जाना है, मुझे ज़रूरी काम है। लेकिन जो कंपनी का आता है डाल दें। अच्छा ले क्या लेगा? मोटा नहीं पहले क्या आप यार इसकी जान दे के लग रहे पतला ही डालेगा, मोटा तो ले नहीं सकते। आपको अच्छा लगेगा। नहीं फिर भी यार एक आप बताओगे ना, बाइक तो आपकी, हम तो कोई भी डाल दे। आपने पहले डलवाया, मोटा डलवाया पतला डलवाया? पहले पतला डाल दें। पतला डाल दे, पतला ले लिया बेटा। दोस्तों के साथ घूमने जाना है यार असल में पता है क्या, वो तो 2 घंटे होगा निकला, वो तो मूसा कॉलोनी में रहता, अब तो घर पहुंच गया होगा। करो यार, तोड़ दो मेरी तरफ से, मेरे को कुछ नहीं। तोड़ूं कैसे मैं? तो मैं क्या तुम्हें तारे तोड़ने लग रहा हूँ यार? मैंने बना दी यकीन मानो, असल में वो 2 बजे मैंने रेडी करके खड़ी की थी, आप आई नहीं, वो बच्चा निकल गया घर। अब ना वो तो कल आएगा ना। दुकान है आपकी, ताला क्यों लगाया? ताला क्यों लगाया? सरसों का यार असल में पता है एक मसला हो गया ना, बात सुनो। असल में ऑयल खत्म हो गया, ठीक है, तो अब हम लोग घर से सरसों का तेल लेके स्पेशल मैंने खुद बनाया है। सरसों का डाल डालूंगा तो इंशाल्लाह गाड़ी बेहतरीन रहेगी। सही है? गाड़ी है ना, फिर गाड़ी है, बाल है। बाल की बात नहीं, मजाक नहीं कर रहा मैं। असल में खत्म हो गया ना, और ऑयल कोई बचा ना यार, तो अभी सरसों का जो है वो मैनेज करना पड़ेगा। क्या करें? चल बेटा पाना दे दे, पाना दे दे। हाँ क्यों से डाल दूँ यार? क्यों? नहीं तो डाल लो ना, मैंने मना थोड़ी किया यार। यार असल में पता है क्या, चोर चक्के आते यार, पिछली बार भी 2 गाड़ी गायब हो गई, तो उस वजह से मैंने ताला लगा के रखा, मेरे को ले ना जाए। अबे भाईजान यहाँ से कौन लेके जाएगा, इतने लोग हैं यहाँ यार अब आपको कहीं जाना है? हाँ। तो ऐसा करो, 1 मिनट आप इधर आओ, इधर आओ। आप ये बाइक ले जाओ, ये मेरी बाइक है, इस पर ले जाओ, चकाचक बैठो, ऐसे स्पीड में जाते हुए निकल जाओ आगे। मैंने आपको गाली दी यार, मैंने आपको गाली दी है, मैंने आपको गाली। आपकी शक्ल तो इस बाइक के काबिल भी नहीं लग रही मेरे को। क्या है क्या चढ़ रहे हो यार, चढ़ रहे हो तुम आगे से। अबे तुम्हें मैं हेलमेट दे रहा हूँ साथ में, ये इसको रखो सर पे, इसको सर पे रखो, इसको रखो सर पे। ये पटपटी है, देखो इसको रेस दे के निकल जाओ। तुम शादी पे कहीं जाओगे तुम्हें लगेगा लोग। भाई तू बाइक का ताला खोल, ऐसे तू मेरे को जानता है। तो बाइक ले जानी है इधर से यार। 1 मिनट इधर इसकी, इसमें क्या मसला है? इसमें क्या मसला है? अबे भाई डलवा दे, डलवा दे, डलवा दे। अबे मैं कह रहा हूँ ये जहाज़ों में डालता हूँ मैं, जहाज़ों में। भाई नहीं ना, अबे सस्ते में डाल दे मेरी जान, सरसों का तेल है। मैं कह रहा हूँ बाइक तेरी उड़ते हुए जाएगी, उड़ते। अबे गुस्सा क्यों हो रहा है, गुस्सा? अबे सस्ते में डाल दे, सस्ते में डाल। 50 रुपये कम दे दियो, 50 कम दे दियो तू। अबे डलवा दे भाई, सुपर ऑयल है, सुपर। छोटे डाल दे, छोटे डाल दे, डाल दे। अबे तू गुस्सा हो रहा है यार, मैं कहता हूँ बेहतरीन ऑयल है, मैंने जहाज़ों में डाला इसको। भाई ये ना, गाड़ी बैठे इंजन सीज हो जाए यार। तुम्हें कहीं जाना है ना, तुम्हारा काम तो निकल रहा है भाई उसको सेट कर, उसका तुम्हारा वो बच्चा नहीं किया हुआ है, 1-2 दिन में आएगा वो। 1 मिनट, तुम्हारा काम निकल रहा है, तुम्हें जाने तुम ले जाओ, तुम निकल लेना। मैं कहीं काम से जा रहा हूँ, मैं इसको लेके जाऊंगा खटारा को। ये खटारा है? अबे भाई 5.5 लाख रुपए बंदा दे रहा है कैश, हम नहीं बेच रहे भाई। क्या हो गया मेरे मुंह पे यार? ये नहीं बात कर रहा है, तुम गाली दे रहे हो आगे से यार। शरीफ लोगों की तरह बात करो। ये गाड़ी म्यूजियम में थी, ये गाड़ी म्यूजियम में थी, वहाँ से मैं लेके आया हूँ। नहीं ना, असल में पता है क्या, देखो बात सुनो ना,
दोस्त सुन के आ गए थे, बात सुनो आपस की बातें। देखो एक मिनट ना, मेरी बात सुनो। असल में उनके दोस्त आ गए थे, ठीक है, बाइक कोई थी नहीं, वो बेचारे जो ना लड़के सारे आ गए थे, मैंने बाइक बिठा के भेज दे कर लिया। अब वो कल आएंगे, कल से पहले तो आएंगे नहीं। तो मुझे काम है, मैं क्या करूँ? आपको काम है ना, मैं आपको बाइक दे रहा हूँ। एक मिनट, आपको काम है ना, आपको काम है, मैं आपको बाइक दे रहा हूँ, आप इस बाइक पे चले जाओ। देखो ये बाइक आप बेटा चाबी लेके आए इसकी, बेटा चाबी लेके इसको मैं आपको स्टार्ट करके ओके करके दे रहा हूँ, आप ले जाओ फटाफट चलाओ। मुझे मेरी बाइक चाहिए, मुझे मेरी बाइक चाहिए, वरना मैं पुलिस पे कंप्लेन कर दूँगा। फिर कंप्लेन कर दोगे यार? किससे कंप्लेन कर दोगे? कैसे कर दोगे? मेरी बाइक ला के दो आप। आपको बाइक चाहिए ना, आपको काम करना है, मैं आपको बाइक दे रहा हूँ, ले जाओ। हेलमेट साथ में फ्री है, ये हेलमेट पहनो, हेलमेट पहनो। ये मैं क्यों पहनूं? अरे मैं क्यों पहनूं? पहनी तो तुमने। मुझे मेरी बाइक चाहिए। नहीं उस्ताद, अच्छा है बिल्कुल। यार तुम उसको अपना काम करने दो, तुम डालो पैसे दो, पैसे दो तुम सत्य तो उससे 150 दो बच्चे का खाना। पाना क्यों गिरा रहे हो यार? तुम चढ़ रहे हो, तुम चढ़ रहे हो। अबे भाई रुको अच्छा रुको, एक मिनट। अच्छा बात सुनो, वहाँ तो मजाक कर रहे हैं, सही है। ऑयल की हमारी कोई दुकान नहीं है, यहाँ मैकेनिक दूसरा आएगा, तुम्हारा ऑयल भी चेंज करेगा, सामने कैमरा लगा हुआ है, हाथ चला दो पीछे देख। बताना चाहिए यार, पहले बताना चाहिए। तुम इसकी हेलमेट पहनो, हेलमेट पहनो, बैठो। अबे तुम यार तुम मुझे पहना रहे, मुझे थोड़ी जाना, तुम्हें जाना है ना यार। पहनो एक कता नहीं, तुम्हें मैं बाइक दे रहा हूँ। अच्छा तुम्हें बाइक दे, ये ले जाओ, बिठा यार, बिठा चाबी दे यार। चाबी लेगा स्टार्ट करके दे रहा हूँ, ओके करके दे रहा हूँ, पेट्रोल डलवा के दे रहा हूँ, वापसी का पेट्रोल तुम खुद डाल देना, ठीक है? पेट्रोल कहाँ से चलेगा? ये ऑटोमेटिक है, बगैर पेट्रोल के चलती है। अच्छा तुम बैठो तो सही गाड़ी पे। मेरे मुंह पे चे लिखा हुआ है। वैसे तुम शक्ल से लग तो रहे हो, लेकिन ये कि देखो मैं तुम्हारी सीधी बात करूँ, सीधा जवाब जाकर शक्ल से आप भी लग रहे हो। मैं क्या लग रहा हूँ? चे मैं तो बहुत कुछ लग रहा हूँ शक्ल से, लेकिन अब छोड़ो तुम। असल में तुम बैठो इस बाइक पे, अपना काम करो, आ जाओ 1 घंटे बाद, 1.5 घंटे बाद कर ले तुम ये बाइक। अरे बाइक तुम्हारी हो गई, मैं तुम्हें इतनी बड़ी ऑफर दे रहा हूँ, बाइक तुम्हारी हो गई यार। तुम कल आके बाइक ले जाना यार, वो कल आगे ले मिलेगी, वो बंदा है इससे पहले नहीं मिल सकती यार। इससे पहले मैंने कहीं जाना है, मैं बहुत प्यार से बोल रहा हूँ आपसे। क्या करोगे तुम यार? क्या कर लोगे? बहुत कुछ कर दूंगा मैं, फिर भी मसलन क्या करूँ? अरे भाई एक मिनट, अबे गुस्सा क्यों हो रहा है? उससे एक मिनट भाई मजाक कर रहे हैं। बाइक आपको यही लेके जानी पड़ेगी। ये बता रहे हैं, मजाक कर रहे हो, बाइक पे दिला दूंगा, एक बार में आ देना, हाथ दिला देंगे, बोले पंगे बाज को सब्सक्राइब करना, पंगे बाज को सब्सक्राइब कर दे, ठीक है? भाई ले गया, तुम चढ़ रहे क्यों यार मेरे पे चढ़ रहे हो यार? तो मेरी बाइक ला के दो। तो मैं कहाँ से लाके दूं? भाई लेके चला गया बाइक, तुम्हें मैं बाइक दे रहा हूँ, तो मैं तुम्हें बाइक क्या है? मेरी बाइक ला के दो, मैं बोल दूँ। क्या करोगे तुम? क्या करोगे? मैं क्या करूँगा? आप मेरे से मुँह से सुन लो कुछ यार। मैं मुंह से बोलता हूँ, मैं भी तो मुंह से बोलता हूँ, मैं कहीं और से बोलता हूँ, मैं कहीं और से बोलता हूँ। मैं पहले बोलूँ मेरी बाइक ला के। बाइक तो नहीं है, बाइक तो नहीं। देखो भाई तुम्हें अच्छा बात सुनो, एक मिनट बात सुनो, कंप्लेन नहीं करो, तुम्हारी बाइक तो मिल जाएगी। तुम्हारी बाइक एजाज भाई लेके कहीं नहीं गए, ठीक है? मैं तुम्हारा मजाक कर रहा हूँ, सामने कैमरा लगा हुआ है। अबे भाई हमारा वो कैमरा लगा हुआ है, ठीक है ना? हमारे शो का ना पंगे में हाथ दिला दे, आयल डलवाना ना, मोटा पतला देना। अरे डलवा रहा हूँ, ला भाई ला, आयल लेकर आ।